पंडित नेहरू थे बड़े प्यारे, बच्चों से करते थे खूब स्नेह का वादा। उनका दिल था बच्चों के लिए खास, ममता और प्यार से भरी थी उनकी बात। चाहे स्कूल हो या उनका घर, बच्चों के लिए उनका प्यार था बेमिसाल। हर बच्चे को लगती थी उनकी कीमत। वे कहते थे, बच्चे हैं देश का भविष्य। नन्हे मुन्ने बच्चों का वो थे प्यार, उनके चेहरे पे हमेशा रहती थी मुस्कान। सपने थे बड़े और दिल भी विशाल। मिलकर बनाए हम एक अच्छा जहां। लाल किले पर झंडा फहराने की बात बच्चों के साथ करते थे वो हर खुशी की रात। उनकी आदतें थीं ऐसी प्यारी, बच्चों के लिए हमेशा रहते थे तैयार। भारत के चाचा थे पंडित नेहरू, सपनों से सच में भरते थे जो रास्ता। उनके साथ हर बच्चा था खुशहाल। देश बनाए हम, उनके दिखाए हुए हाल। एक दिन एक छोटा सा बंदर, नाम था मन्नू, अपनी पीली टी शर्ट पहनकर जंगल में घूम रहा था। मन्नू का सपना था कि वह सबसे बड़ा सुपर हीरो बने, लेकिन उसे पता नहीं था कि सुपर हीरो बनने के लिए क्या करना पड़ता है। तो उसने सोचा, मैं उड़ने वाला हूं, और उसने एक पुराने बांस के डंडे को अपनी सुपर हीरो छड़ी बना लिया। अब वह जंगल के सारे जानवरों से कह रहा था, देखो देखो, मैं उड़ सकता हूं। फिर मन्नू ने डंडे को सिर के ऊपर घुमाया और कूदकर गिर पड़ा। अरे नहीं, मैं तो सिर्फ गिर सकता हूं। लेकिन मन्नू ने हार नहीं मानी। अगली बार उसने सोचा, मैं तो इनविजिबल यानी अदृश्य बन सकता हूं, और अपनी टी शर्ट को उल्टा पहन लिया। जब जानवरों ने उसे देखा तो सबने कहा, क्या हो गया मन्नू, तुम तो और भी ज्यादा दिखाई दे रहे हो। मन्नू शर्मिंदा होकर बोला, अरे ये तो मेरी इनविजिबल पावर थी जो थोड़ी ज्यादा विजिबल हो गई। सभी जानवर मन्नू को देखकर हंसी में झूम उठे, और मन्नू ने भी मुस्कुराते हुए सोचा, सुपर हीरो बनने का तरीका तो फिर भी खोज लूंगा। In a magical forest, a tiny rabbit named Binky discovered a glowing rainbow-colored acorn that could grant wishes. Excited, Binky wished for a day of adventure, and suddenly, a group of dancing squirrels appeared, inviting him to join a treasure hunt. Along the way, they encountered a singing tree, a jumping puddle, and even a flying butterfly that guided them to a hidden cave full of sparkling gems. After a day of laughter and surprises, Binky used his last wish to turn the acorn into a fun slide that everyone could enjoy, and they slid down to the forest's heart, where they celebrated with a grand feast of carrot cake and honeydew juice. The forest had never been so joyful, and Binky promised to share his magical acorn with all his friends.